आप में हिम्मत है तो बताओ, इसे कट करने के बाद क्या निकलेगा, ऑरेंज या एप्पल? जिसे लगता है ऑरेंज निकलेगा कमेंट में ओ लिखें, और जिसे लगता है एप्पल निकलेगा वह कमेंट में ए लिखें। काट के देखते हैं किसका आंसर सही निकलता है वीडियो को देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। यह तो ऑरेंज निकला।